आज दोस्तों हम इस स्पीकर को सही करने वाले हैं। इसको नहीं हटाने, पेचों को यहाँ से खोल लेंगे अच्छे से। इन चारों पेचों को यहाँ से खोल लेंगे। इसको यहाँ से ये प्लेट अलग हो गई और देखिए इसके अंदर ये बोल गया ये चालू नहीं हो रहा है। ओके, हम इसको भी निकालेंगे पूरे से बाहर। ये काट के आपको दिखाते हैं, ठीक है। अब ये हमने स्क्रू खोलने सारे इसके, ये ऐसे ही दिखती है अंदर से। इसको भी लोग काटते हैं। ये सारा मुझे इसको पेस्ट से बता गया तो कुछ ऐसा दिख रहा है। बिल्कुल अच्छे से कर लेंगे इसको। आपको थोड़ा जूम करके दिखाते हैं, ठीक है। इसको भी काटते हैं। ये बैटरी कनेक्टर है, इसको भी यहाँ से इसको भी तो इसको यहाँ से बंद कर लेंगे पीछे को। ऐसे छोटे पेचे तो हम इसकी टोकरी में इसको डाल देंगे, उसकी जाली जो उसकी जो हुआ बाहर निकाल लिया। ब्लूटूथ प्लेट है ये दोस्तों, क्या अलग कर लिया, ठीक है। ये दिखा सकते हैं, इसको भी पूरे को अलग करेंगे। ये हमने ये खोल लिया इसका पर्दा, ये देखिए कुछ काट दिखाई देता है। तो ये बैटरी है, उस पर नंबर कुछ नहीं है, तो हम इसको जो है दोस्तों हमने इससे कनेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो ये बनने में नहीं होगा, क्योंकि चाइन लगा। देखिए हम इसको निकाल के कुछ इस प्रकार से, तो ये अब देखिए बंद हो गया पूरा। और यहाँ से और ये
यहाँ से करेंगे, अब काट दो, तब ये चालू। Power on. Bluetooth mode. Connected. आज दोस्तों हम इस स्पीकर को सही करने वाले हैं। इसको हटाने, पेचों को यहाँ से खोल लेंगे अच्छे से। इन चारों पेचों को यहाँ से खोल लेंगे। इसको ऐसे ये प्लेट अलग हो गई, और देखिए इसके अंदर ये बोल गया, ये चालू नहीं हो रहा है। ओके, हम इसको भी निकालेंगे पूरे को बाहर। ये काट के आपको दिखाते हैं, ठीक है। अब जो हमने स्क्रू खोलने सारे इसके, ये ऐसे ही दिखती है अंदर से, इसको भी लोग काटते हैं। ये सारा मुझे इसको पेस्ट सब हटा गया है, तो कुछ ऐसा दिख रहा है। बिल्कुल अच्छे से कर लेंगे इसको, आपको थोड़ा जूम करके दिखाते हैं, ठीक है। इसको भी काटते हैं। ये बैटरी कनेक्टर है, इसको भी यहाँ से इसको भी तो इसको यहाँ से बाहर कर लेंगे पीछे को। ऐसे छोटे पेचे तो हम इसकी टोकरी में इसको डाल देंगे, उसकी जाली जो इसकी जो है बाहर निकाल लिया। ब्लूटूथ प्लेट है ये दोस्तों, चलिए अलग कर लिए, ठीक है। ये दिखा सकते हैं, इसको भी पूरे को अलग करेंगे।
ये हमने ये खोल लिया इसका पर्दा। ऐसे इसको रखना है, ये देखिए कुछ इस कार से दिखाई देता है। और ये बैटरी है, उस पर नंबर कुछ नहीं है, तो हम इसको जो है दोस्तों हमने इसको कनेक्ट कर लिया है। ठीक है, तो ये बनने में नहीं होगा, क्योंकि चाइल्ड लगा। देखिए हम इसको निकाल के कुछ इस प्रकार से, तो ये अब देखिए ये बंद हो गया पूरा। और यहाँ से और ये यहाँ से करिए, अब काट दें तो ये चालू। Power on. Bluetooth mode. Connected.